तो ये सर्दी जुकाम वाली चीज अलग है। सर्दी जुकाम में तो ऐसे त्रिकुटा दे दो, अकेला ही त्रिकुटा, अकेला उसको स्वासारी शहद के साथ चटा दो, या अकेला ही पंचकोल का क्वाथ पिला दो। सर्दी जुकाम होने पर ज्यादा दवाइयां नहीं देनी चाहिए। हाँ, ये अस्थमा जब है किसी को, क्रोनिक कफ है, तो ये फिर बड़ी औषधि की व्यवस्था करनी पड़ती है। अब सामान्य कफ का रोगी आया और हम उसको 15-20 दवाई लिख दें तो कहेगा भाई यार ये तो बड़ा खतरनाक है, मेरे को सर्दी जुकाम हुआ था और ये तो 15-20 दवाइयां आ गई, अब मैं क्या क्या खाऊं। सामान्य कफ होने पर तो त्रिकुटा दे दो, सीतोपलादी दे दो, शुष्क काश है तो, नहीं तो स्वासारी दे दो, एक दे दो कोई भी, त्रिकुटा, सीतोपलादी या स्वासारी, या पंचकोल दे दिया खाली, गोली के तौर पर उसको संजीवनी लक्ष्मी विलास ही दे दिया, इतना ही पर्याप्त है, बहुत है, इससे ज्यादा नहीं देना चाहिए। अकेला लक्ष्मी विलास दे दिया, 2 गोली दे दी, अकेली संजीवनी दे दिया, संजीवनी 2 गोली से ज्यादा कभी किसी को मत देना, है ना, उसमें जो है वत्सनाभ होता है तो बड़ा, हाँ, उससे थोड़ा तीव्र प्रभाव हो जाता है उसका। खैर, तो मैं कह रहा था ये जो बेसन का हलवा बनाने वाला प्रयोग है ये सबके ऊपर नहीं करना चाहिए। बाकी घी, तली हुई सभी चीजें, चिकनाई, दूध, किसी किसी को दूध, मैंने रोगियों को देखा वो उपचार सब ठीक चल रहा है, दूध पीना नहीं छोड़ते। ये भी लोगों को आदत पड़ जाती है, बोले जी दूध नहीं पीते तो नींद ही नहीं आती, और वो दूध पी के सारी रात खांसते रहते हैं, कफ फॉर्मेशन होता रहता है। तो किसी किसी को दूध बंद भी कराना पड़ सकता है यदि ज्यादा कफ है, और यदि उसको अनुकूलता है तो बोले आप दूध लो, लेकिन दूध में थोड़ी हल्दी लो, शिलाजीत लो या केसर डाल के लो, फिर कोई दिक्कत भी नहीं होती है, उसमें ठीक रहता है। क्योंकि दूध में यदि फुल फैट वाला दूध है तो करीब 10%, 7 to 10% उसमें, यदि मक्खन देखें तो इतना रहता ही है, 10-10 किलो में 1-1 किलो तो मक्खन निकल जाता है। और आजकल जो अच्छा उनको चारा देते हैं तो 5% तक फैट चला जाता है भैंसों का, गाय का भी 3% तो होता ही है। तो 1 किलो दूध पी लिया किसी ने सुबह शाम तो गया 300 ग्राम घी, कम से कम बता रहा हूं। हाँ। तो 30, ये तो काफी ज्यादा हो जाता है ना, है ना।